السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم محترم حضرات یہ سیرت پر پروگرام چل رہا ہے اور آج الحمدللہ اس کا 76واں درس ہے 76 ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح بات کہنے کی اور صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے تو بات جو ہے کل جو چل رہی تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ خواب جو آپ نے دیکھے اور پھر آپ نے خود اس کی تعبیر بیان فرمائی آج ہم کوشش کریں گے کہ اس موضوع کو ختم کریں تین خواب ہم آج آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیان فرماتے ہیں کہ ہم سو رہے تھے اور دو فرشتے آئے یا دو آدمی آئے اور آ کر کے آپس میں بات کرنے لگے کہ یہ جو ذات لیٹی ہوئی ہے اس کی مثال بیان کرو اگزامپل دو کیسی شخصیت ہے یہ تو وہ آپس میں باتیں کرنے لگے کہا کہ ان کی مثال ایسی ہے کہ ایک بہت بڑی ذات نے ایک لوگوں کو دعوت دی جب دعوت دی تو کچھ لوگ تو دعوت میں آپ کا شامل ہوئے اور کھانا کھائے اور کچھ لوگوں نے دعوت سے انکار کر دیا مطلب دعوت نہیں کھایا جو لوگ دعوت نہیں کھائے ان کو سزا دی گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پورا خواب بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ دعوت دینے والا کون ہے وہ پروردگار عالم کی ذات تھی جس نے دعوت دی تھی اور ہم کو مثال دے رہے تھے کہ آپ نے ہم نے یعنی اللہ کے رسول نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا جن لوگوں نے دعوت قبول کر لی ان کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے جنت تیار کر رکھی اور جن لوگوں نے دعوت کا انکار کر دیا ان کے لیے جو ہے وہ جہنم ہے اسی لیے سزا دی جا رہی ہے یہ ترمذی کی روایت ہے آپ کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ کے نزدیک صرف اور صرف دین اسلام ہی قابل قبول ہے بقیہ جتنے ادیان ہیں اگر وہ سچ بھی رہے ہوں اپنے زمانے میں تو اللہ کے رسول کے آنے کے بعد سارے سرکولر کینسل ہو چکے اب ایک ہی سرکولر ہے وہ ہے اللہ کی کتاب قرآن کریم اس کے تحت ہی جو لوگ زندگی گزاریں گے انہی کی نجات ہوگی بقیہ کسی کی نجات نہیں ہوگی اسی کی طرف یہ اشارہ ہے کہ جس نے دعوت کو قبول کر لیا اس کو نجات مل گئی جس نے دعوت نہیں کھائی نہیں قبول کیا اس کو اللہ نے سزا دی ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم سے سوال کیا گیا نیند کی حالت میں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتاؤ کہ فرشتے ملے اعلیٰ میں اوپر کن موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں بات کہتے ہیں بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ سوال رب نے کیا سوال کس نے کیا رب نے کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم ہے کہ ملائکہ کس سلسلے میں اس وقت گفتگو کر رہے ہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے یہ محسوس کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا ہاتھ ہمارے دونوں کاندھوں کے بیچ میں رکھ دیا پیچھے کی طرف جب رکھا تو مجھے اس ہاتھ کی ٹھنڈک دل تک محسوس ہوئی اور ایسا مجھے لگ رہا تھا کہ ساری چیزیں ہمارے سامنے کھلے ہوئی کھلی کتاب کی طریقے سے کہ آپ کچھ بھی سوال کریں تو میں جواب دینے کے لیے تیار ہوں پھر سوال کیا گیا کہ اچھا بتائیے ملے اعلیٰ کن چیزوں میں گفتگو کر رہے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں
अब मुझे मालूम है इसका जवाब। अल्लाह कहता है बताओ क्या जवाब है। उन्होंने कहा मलयाला इस बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं कि कौन से आमाल ऐसे हैं जिनको कर लेने से आदमी के गुनाह मिट जाते हैं, ये बात सवाल कर रहे हैं। तो फिर सवाल करने वाले ने कहा कि इसका जवाब क्या है, किन आमाल के करने से गुनाह क्या होते हैं खत्म हो जाते हैं। एक एक बात इसमें गौर कीजिए, ये सब ख्वाब हमारे लिए दिखलाए जा रहे हैं, सारे ख्वाब हमारे लिए, हमको अमल करने के लिए दिखलाए जा रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहली बात तो यह है कि जो लोग नमाज बाजमात की शिरकत के लिए कदम बढ़ाते हैं, दो तरफ इशारा है। कुछ लोग पहले तो दुनिया में जो मुसलमान हैं उसमें से 10% ही नमाजी हैं, गौर से सुनिएगा इस बात को, 10% में सिर्फ 2% फजर के नमाजी हैं, 10% में 2% फजर के नमाजी हैं। वो जो 10% नमाजी हैं उसमें 5% सिर्फ जमात से नमाज के पाबंद हैं, बकिया 5% जो हैं वो नमाज पढ़ लेते हैं, जमात की पाबंदी नहीं है। कुरान मजीद कहता है इन्नहा लकबीरतुन, नमाज बड़ी चीज है। मौलाना इरशाद अलैहि रहमा कहते थे नमाज बड़ी चीज का मतलब ही है जमात से पढ़ना, जमात से नमाज पढ़ना सबसे बड़ी चीज है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो लोग नमाज में नहीं आते हैं मेरा दिल चाहता है कि उनके घरों में मैं आग लगा दूं और उसी हालत में जलकर भस्म हो जाए, लेकिन घर में चूंकि औरतें भी होती हैं और उनके ऊपर नमाज फर्ज नहीं होती है, मस्जिद में आना, बच्चे भी होते हैं इस खौफ से, वरना मेरा दिल चाहता है कि कोई अजान दे और यहां नमाज पढ़ाई जाए और मैं जाकर के घरों में आग लगा दूं। ये वो जात है जो रहमतुल आलमीन है, ये भी साथ साथ सोचते जाइए। वो नमाज के बारे में इतनी मुतशद्दिद है जो रहमतुल आलमीन है, उसकी तरफ यहां इशारा किया जा रहा है कि फरिश्ते कहते हैं कि जो लोग नमाज जमात के लिए आगे आते हैं, कभी घर दूर हो गया, घर करीब वाला ही नहीं आता, यही मदरसे में लोग लेटे रहते हैं नमाज नहीं पढ़ते, मदरसे की बिल्डिंग में लेटे रहते हैं और नमाज नहीं पढ़ते, नमाज के जमात का क्राइटेरिया क्या है, जितनी दूर तक अजान की आवाज जाती है और जिसके कान में अजान की आवाज पहुंचती है उन सबको मस्जिद में आना लाजिम है। जमा अजान से मुराद नेचुरल अजान है, माइक की अजान नहीं है। अगर अजान बंडवार बेस की मस्जिद में बाहर खड़े होकर के पुकारी जाए जब माइक नहीं था तो कितने दूर तक आवाज जाती थी, वो उतने घर वाले अगर घर में नमाज पढ़ते हैं, हर हाल में गुनहगार होते हैं, नमाज अदा हो जाती है वो अलग मसला, लेकिन जमात छोड़ने का गुनाह हर हाल में होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने अर्ज किया अल्लाह के रसूल मैं नाबीना हूं और आने जाने में रास्ते में कीचड़ और नालियां पड़ती हैं, हमको क्या हुक्म है। आपने फरमाया कि ठीक है तुम घर में नमाज पढ़ लिया करो। इतना कहा था कि वो सहाबी उठ करके जाने लगे, थोड़ी दूर गए थे, हुजूर ने कहा बुलाओ उनको, फौरन बुलाओ। नाबीना सहाबी को बुलाया, कहा अच्छा ये बताओ कि तुम्हारे कान में अजान की आवाज आती है या नहीं आती है। उनका अजान तो आवाज तो आती है। हुजूर ने फरमाया फिर नमाज आपको मस्जिद में पढ़ना, ये नाबीना के लिए हुक्म है, जो रातों में दिनों में हजारों ठोकरे खाता है उसको भी घर में मस्जिद के अलावा नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं है। हमारे हालात उस वक्त तक नहीं सही हो सकते, मकौल इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के ला युसलो हादिल उम्मा, इस उम्मत के हालात नहीं सही हो सकते जब तक कि पहलों जैसा इनका अमल ना हो जाए। जब तक पहलों जैसा अमल नहीं होगा तब तक हालात हमारे ऐसे ही खराब रहेंगे। एक बात ये फरमाई, फिर दूसरी बात आपने फरमाई
कि नमाज जब हो जाती है तो मस्जिद में बैठे रहते हैं। क्या सवाल किया था कि फरिश्ते वो अमाल बताएं जो गुनाहों को मिटा देते हैं, तो फरिश्ते जो बात करते हैं वो पहली बात ये करते हैं कि जो लोग नमाज जमात से आते हैं उनके गुनाहों को अल्लाह क्या करता है, मिटा देता है। फिर दूसरा कहा कि वो लोग जो नमाज खत्म होने के बाद भागने की तैयारी नहीं करते हैं बल्कि मस्जिद में बैठ जाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मोमिन की मिसाल मस्जिद में पानी के मछली, मछली की पानी की तरह है। जिस तरीके से मछली को पानी से निकलने में उलझन है और पानी में रहने में खुशी है, यही मोमिन की मिसाल मस्जिद में होनी चाहिए। और अगर इसका उल्टा है तो ये निफाक की अलामत है कि इसके अंदर दिखावा है, हकीकत में ये मोमिन नहीं है। आप देखें बाद लोग मस्जिद बाद देर में जाएंगे जल्दी निकलेंगे, ये बता रहा है, ये निफाक है। नमाज के बारे में चंद बातें बता रहा हूं आपको, गौर से सुनिएगा। जो लोग नमाज पढ़ते हैं उनके, जो नहीं पढ़ते उनसे तो ये सब बहस ही नहीं है, ये तो सारी बातें की ही जा रही हैं उन लोगों से जो नमाज पढ़ते हैं। नमाजी कहते किसे? मिसाल के तौर पर हमको यहां से बॉम्बे जाना है, ठीक है, हम नहीं देख रहे जुमा का दिन है, शनिचर का दिन है, कौन सा दिन है, टिकट करा रहे हैं। ये नमाजी की अलामत, मैं नहीं कर रहा हूं जुमा को सफर करना मना, ये नमाजी की अलामत नहीं है। बस से सफर करना है, मालूम है 12 बजे भी बस है, 2 बजे भी बस है, 4 बजे भी बस है, अगर 2 वाली बस पकड़ ली जाएगी तो दोपहर की नमाज मिल जाएगी, उसके बावजूद 12 वाले बस से सफर कर रहा है, नमाजी नहीं है। ये जो नमाजी होते हैं उन सबको ये चीजें उलझन पैदा करती हैं, सफर में जाने से पहले, सफर में निकलने से पहले रास्ते में कितनी नमाजें आ जाएंगी, उन नमाजों को कैसे कवर किया जाएगा, कैसे पढ़ा जाएगा, ये सारी बातें वो सोचते रहते हैं। जब तक इस तरह के सोच नहीं है इसका मतलब हम फर्जी नमाजी हैं, ओरिजिनल नमाजी नहीं है। ये सारी चीजें हमारे अंदर पैदा होनी चाहिए नमाजियों के अंदर। अजान हो जाती है बैठे हुए, अच्छा बिजी हो, कोई काम कर, चलो कुछ नहीं बैठे, कब जाएंगे, एकदम नमाज खड़ी होने वाली होगी, जल्दी निकल कर क्या कर रहे हैं, भंडवार बेद मस्जिद के बाहर खड़े हैं, भाई कोई काम हो तो समझ में आ रही बात कि जल्दी क्यों निकले आप, वहां कोई डंडा मार रहा था अंदर बैठा हुआ, बाहर आकर निकल के 15 मिनट 20 मिनट का पास्टिक कर रहे हैं, जब ये मार रहा है तो की बात है। भाई जितनी देर अंदर रहोगे गुनाहों से महफूज रहोगे, जितना जल्दी बाहर निकलोगे उतने जल्दी गुनाहों में मुलविस होगे। और आपको मालूम है एक एक लम्हे का हिसाब देना है, और हर आदमी को इंफिरादी तौर पर देना है, इंडिविजुअल देना है। कुरान मजीद कहता है फर्दा का लफ्ज इस्तेमाल करता है कि हर शख्स फर्दन फर्दन अल्लाह के सामने आएगा, और एक एक लम्हे का हदी हदी सल्लाह के रसूल फरमाते ला तदूला कदमा अब्दिन, कोई अपने कदम को हिला नहीं सकेगा यहां तक कि कुछ सवालों के जवाब देने ही, उसमें से एक अल्लाह बोलेगा मैंने तुमको जिंदगी दी 65 साल 70 साल, एक एक लम्हे का हिसाब दे दो। सबसे आसान लम्हे का हिसाब देना वो होगा जो मस्जिद में गुजारा गया है, सबसे आसान लम्हे वो होंगे जो ऐसी महफिलों में गुजारे गए हैं। अल्लाह 15 मिनट वहां बैठे थे, आधा घंटा वहां बैठे थे, 15 मिनट पहले मस्जिद चले गए थे, 15 मिनट बाद तक बैठे रहे थे नमाज, ये सब टाइम बहुत आसानी से हिसाब देने के लिए हो जाएगा, और इनकी बरकतों से फिर गुनाह माफ होते, वही बात फरिश्ता कह रहा है। अब एक सवाल वो पार्टनर जो बैठा है वो बताता है, मौलाना ये काम चलो कर लिए हमें, क्या मस्जिद में देर तक बैठे रहे, जमात से नमाज भी पढ़े, लेकिन बहुत दूसरे गलत काम किए हैं तो क्या वो भी माफ हो जाएंगे? तो वो ये कहता है कि ये सब लॉलीपॉप है,
समझे, ऐसा मामला बनना नहीं है। इसका जवाब आज सुन लें, गौर से सुन। तबीयत आदमी मेरी कल की तरीके, लेकिन मुझे पूरी बात अपनी कहनी। जब परवरदिगार आलम के साथ हम ऐसा मामला करने लगते हैं, अगर बात समझ में नहीं आएगी तो पूछ लीजिएगा इसको, जब हमारे दिलों में इस किस्म से इस्लाम से मोहब्बत होने लगती है, तो वो जो दूसरे गुनाह होते हैं परवरदिगार आलम उनको ऑटोमेटिक माफ करता है। एक बात। दूसरी चीज, बाज गुनाह वो होते हैं जो दूसरे से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि वो तो माफ होते नहीं जब तक एक आदमी को आपने गाली दिया है। अब अल्लाह ताला इस वजह से उस बंदे को जन्नत में दाखिल करना चाहता है, लेकिन उसका जो तरीका है कि अगर किसी का हक मारा है, किसी को गाली दी है, किसी का पैसा लिया है, क्या करता है, इस आदमी के लिए उससे अपील करता है। गौर कीजिएगा, कौन अपील करता है? रब्बे दुल जलाल अपील करता है कि ये आदमी नेक है, घर के तुम्हारे हुकूक मारे हैं, दो में से एक काम है, या तो इसको माफ कर दो, और अगर माफ नहीं करते होते इसके बदले में हमसे नेकी ले लो, क्योंकि अगर इसको माफ, अगर इसको जो इसने जो तुमको सताया है उसके बदले में अगर इसको जहन्नम में डाल दिया जाएगा तो तुमको कोई बेनिफिट तो होना नहीं है, है बात समझ मेरी। अगर इसका जुर्माना हम अपनी तरफ से भर दे तो तुमको फायदा हो जाएगा, वो जहन्नम से बच जाएगा। ये परवरदिगार आलम पॉलिसी अख्तियार करता है जब हम अंदर से ठीक हो जाते हैं। अब पार्टनर को जवाब दो कि ये मामला ऐसा है। बात समझ गए मैं जो कहना समझाना चाह रहा हूं? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? लिहाजा नेक में सबकत करने की कोशिश करें, ये जो ऐसे वैसे गुनाह हुए हैं उनसे बचने की कोशिश करें, और रब की जात से ये उम्मीद रखें कि वो हमारी तरफ से मामले को सुलझाने की कोशिश करेगा। ये जितनी बातें बयान की ये हदीस में मजकूर है, ठीक है। तीसरी चीज, क्या बात हो रही है कि फरिश्ते कौन से ऐसे अमल है जिनसे गुनाह हो? पहला क्या बताया? नमाज जमात की कसरत जाना, कदम बढ़ाना। नंबर दो क्या बताया? क्या बताया? नंबर तीन, आप अल्लाह के रसूल ने फरमाया वजू करना जबकि दिल पर बड़ा बोझ हो। ये हुबली वालों को नहीं ज्यादा महसूस होता है क्योंकि यहां का मौसम क्या है, नॉर्मल है। जब यूपी में नवंबर शुरू होता है, नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, तो पानी छूने का दिल नहीं चाहता। अच्छा, होता यह है कि जब आप वजू करते हैं सर्दियों में, जब आप पानी लेते हैं ना, तो पानी जाने के बजाय बीच बीच में गैप छोड़ता है, फूल जाता है। अब वो जल्दी जल्दी जो है ना करने को, अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि जबकि वजू करना नापसंद हो उस वक्त वो अच्छा वजू करे, तो इसकी वजह से बड़े गुनाह माफ होते हैं। बात समझ रहे? अच्छा, वजू में एक बात और बता दें, मसला भी बीच बीच में आता रहे तो अच्छा है। बाद लोग वजू करते हैं, देखा आपने, ऐसे पानी लेंगे मुंह धुलने के लिए, खासकर पानी लेंगे फेंक देंगे, फिर पानी लेंगे फेंक देंगे। वजू में तकातुर शर्त है, अब एक्सप्लेन कर रहे हैं, डोंट वरी। वजू में तकातुर शर्त है। तकातुर कहते हैं कतरे का गिरना। आपने जब पानी लिया और पानी फेंक दिया तो आपने धोया नहीं, आपने मुंह पोछा है। कुरान मजीद ने कहा फक्तलू वजूहकुम, कि अपने चेहरे को धुलो। धुलना और पोछना अलग अलग है। इसी तरह बाल लोग हाथ धुलते हैं, पानी लेते हैं, ऐसे ऐसे करते हैं, ये रब करना नहीं है, पानी को गिरना है, ऐसे वजू नहीं होता है। वैसे कोई आदमी जैसे स्पंज में रख करके अपने अपने पूरे घुमा दे तो भी वजू नहीं होता। वजू में तकातुर शर्त है, पानी का गिरना शर्त है। और पानी का गिरना इसलिए शर्त है कि जब वजू बंदा करता है तो पानी के कतरे के साथ गुनाह घट जाते हैं, हदीस में आता है।
जितना आपको हदीस पर यकीन होता जाएगा वो उतना आप अंदर से बदलते जाएंगे। अब हमने कहा हदीस से गुनाह जोड़ते हैं, अरे मौलाना ऐसे बोलते रहते हैं, मौलाना ऐसे बोलते रहते हैं। जब तक ये दिल में बात आ रही है इसका मतलब अल्लाह के रसूल की कही हुई बात पर एतमाद नहीं हो रहा है। मौलाना अपनी जेब से बात नहीं कह रहे हैं। लिहाजा वजू जब करें पानी को सिवाय सर के मसा के अलावा जो भी पार्ट धुला जाएगा उसमें पानी का गिरना लाजिम है। दाढ़ी के जो ये हिस्से लटकते रहते हैं इनका भीगना कोई जरूरी नहीं होता है, जड़ें जो होती हैं उनका भीगना जरूरी होता है। बाद लोग वहां पे तवज्जो नहीं देते, इसको धुल रहे हैं, ये भीग गई अच्छी बात है। जहां पे जड़ है वहां पे खिलाल करने की बात कही गई है दाढ़ी को धुलने की बात की। और ये कान के बीच में और खासकर दाढ़ी वाले के लिए ये कान के बीच में और यहां जो हिस्सा होता ना ये हिस्सा लोग दाढ़ी वाले यहां तक धुलते नहीं, ये बहुत खतरनाक चीज है, ये चेहरे में शामिल है, लिहाजा इसको भी शुमार करना चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्तों के बारे में फरमाया कि जब वजू करना नापसंदीदा हो, या कभी कभी आप देखें, ये तो एक शक्ल तो वो सर्दी वाली बताई, दूसरा क्या है, अब नमाज का टाइम हो गया है, वजू पुराना चला आ रहा है, पेशाब भी लगा है, अब क्या सोच रहा है इकट्ठा सब नमाज करके वजू करने जाएंगे। इस वक्त भी जो वजू किया जाएगा उसकी भी यही फजीलत है, और वैसे भी पेशाब और पाखाने की हालत में नमाज पढ़ना मकरूह है। नमाज पढ़ना क्या है, मकरूह है। वो जो आप टाइम बचा रहे हैं, इसीलिए आप लोग बात देखें, मैंने पिछले जुमा को नोट किया था, अगर मैं नोट अल्लाह के बदल से सब करता रहता, नमाज खत्म होते ही इतने लोगों को पेशाब कैसे लग गया। ये वही लोग हैं जो नमाज से पहले या तो इस वजह से कि वहां रश है कौन जाएगा, और या ये कि वजू था अब चलो कौन करना, ये दो लोग दो कैटेगरी होती है, तीसरे बाई चांस होते हैं, वरना दो कैटेगरी वो होती है जिनका ये मिजाज होता है, इसकी वजह से नमाज के बाद पेशाब में भी लाइन लग जाती है। वो ज्यादा स्मार्ट लोग हैं कि नमाज के बाद जाएंगे तब रश नहीं रहेगा, जब सभी लोग स्मार्ट हो जाएंगे तो फिर रश हो जाएगा। नहीं समझे मेरी बात, भाई चंद लोग स्मार्ट हो तो ठीक है, जब सभी स्मार्टनेस देख लाएंगे, मालूम ये हज में ऐसे ही होता है, एक बड़ा तबका क्या सोचता, वहां पे शैतान कैसा गेम खेलता, हज में जब लोग जाते हैं उमरा उमरा कर रहे हैं, बोलता देखो दिन भर तो ब्रश होगा तवाफ में, ऐसा करो ना कि 3-4 बजे चला जाए तब रश नहीं रहेगा। सबको यही बताता कि 3-4 बजे फुल रश, भाई सब लोग स्मार्ट हो, समझे नहीं। अच्छा वो क्या, अब वो 3-4 बजे न 3-4 बजे करने देता और न दिन में करने देता, वहां जा करके भी तवाफ नहीं करा रहा था। बड़ा होशियार होता है मौलाना थानी अलैहिर्रहमा, कहते कि इल्म के लिहाज से शैतान जिसके ऊपर मुसल्लत होता है उसका स्क्वायर होता है, डबल होता है। मौलाना एक मौलवी को कैसे फंसाए वो, इसका मतलब वो डबल मौलवी है। हम अगर देवबंद से पारी गए तो वो दो जगह से पारी गए, तब जाकर के हमको फंसा के मारता है, क्योंकि हर आदमी को शिकस्त देने के लिए उससे ज्यादा इल्म की जरूरत है। बहरहाल फिर इसी हदीस में ख्वाब अभी खत्म नहीं हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि दर्जात क्या हैं, यानी किन चीजों में दर्जात बड़े बुलंद हो जाते हैं। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया आप तो वो हाथ रखा हुआ है ना, ख्वाब बताया ना आपको, सारी चीजें खुली हुई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खाना खिलाने में बड़े दर्जात हैं, खाने खिलाने में, गरीब को खाना खिलाना। हर आदमी जो साहिब इस्तेतात है उसको कोशिश करनी चाहिए कि एक आदमी का कहीं ना कहीं दिन भर में खाना खिलाने का इंतजाम करता रहना चाहिए। जहां कई जगह कुरान मजीद में है कि जन्नत वाले जहन्नमियों से पूछेंगे या जहन्नमी आपस से पूछेंगे कि तू कैसे यहां आया बा, ज्यादातर जो जवाब देंगे वो दो जवाब होगा, वलम नको मिनल मुसल्लीन,
नमाज नहीं पढ़ते थे। और करें, नमाज एक बहुत बड़ा मसला है। नमाज नहीं पढ़ते थे और मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे। वलम नको नितबुल मिस्कीन, और मिस्कीन को खाना नहीं खिलाते थे। ये दो चीजें कि ज्यादातर कुरान करीम ने इन दो के बारे में बयान किया है कि नमाज नहीं पढ़ते थे इस वजह से जहन्नम में आए, और खाना नहीं खिलाते थे इस वजह से जहन्नम में आए। उसी बात को अल्लाह के रसूल यहां जिक्र कर रहे हैं कि किनके दर्जात आपने बुलंद देखे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग खाना खिलाते हैं उनके बारे में। फिर दूसरा फरमाया कि उस ये कोई जरूरी नहीं है ऑर्डर में हो। इतनी बातें आपने बयान फरमाई। फिर आपने फरमाया कि नरमी से बातें करते हैं, आपस में जब बात करते हैं नरमी से बात करते हैं। देखिए, अपने ऊंचे से तो हर आदमी नरमी से बात करता है, वो नरमी मुराद नहीं, अपने से नीचे वाले से, छोटों से, चाहे जॉब पैसे के लिहाज से छोटा, उम्र के लिहाज से छोटा, दर्जे के लिहाज से छोटा, इनमें जो है ना, अल्लाह के रसूल क्या फरमाते हजरत अनस कि मैंने 10 साल हुजूर की खिदमत की और हुजूर ने कभी मुझे डांटा तक नहीं। आए बंदा था कर ऐसे अल्लाह के रसूल को डिग्री नहीं मिली है। इन्नका लआला खुल्किन अजीम। आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी डिग्री कौन दे रहा है? रब्बुल जलाल। क्या है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अखलाक के सबसे ऊंचे पैमाने पर फाइज है, सब आपके नीचे। पूरे इस शहर में, पूरे इस दुनिया में कोई एक आदमी ऐसा नहीं हो सकता जिसके जिसने 10 साल नौकर को एक दिन में मर्तबे न डांटा हो। और हमको पूरी दुनिया देखने के बजाय अपने आप गौर कर ले, हम कितना डांटते, बात समझ में आ जाएगी कि यह है कितना बड़ा मसला नरमी से बात करना। ठीक है, तो बड़ों से तो हर आदमी नरमी से बात करता है, अपने नीचे वालों से नरमी से बात करना। फिर तीसरी बात आपने फरमाई, जब दुनिया सोती हो उस वक्त उठकर अपने रब को याद करता हो। ये दर्जात हमने बहुत बुलंद देखे। कौन कह रहा है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ये दर्जात हमने बहुत बुलंद देखे। नमाज जो तहज्जुद है, अजीबोगरीब है, खुदा करे कि हमको उसकी लज्जत मिल जाए। वैसे ही 10% नमाजी हैं, 10% नमाजी में 2% फजर पढ़ने वाले हैं, वही 2% में 0.5% तहज्जुद गुजार है। ये ले दे करके पूरे दुनिया का माहौल है। आपको मालूम है नमाज जब अल्लाह के रसूल मेराज पर गए तो फर्ज हुई। मेराज उस वक्त हुई जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 51 या 52 साल थी। उसके पहले तहज्जुद की पाबंदी अल्लाह के रसूल के साथ लगा दी गई। वल्लाह अकबाल ने कहा ना, राजी हो गजाली हो, कुछ काम नहीं आता बे आहो सहर गाई। कितने बड़े आलिम बन जाओ, कितना बहुत इल्म हो जाए, अल्लामा बन जाओ, अल्लामा इकबाल कहते हैं बगैर सुबह उठकर अपने रब से गिड़गड़ाए हुए मामला बनना नहीं है। अत्तार हो, पूरा शेर इस तरीके से है, अत्तार हो, रूमी हो, राजी हो, गदाली हो, कुछ काम नहीं आता बे आहो सहर गाही। अत्तार बहुत बड़े बुजुर्ग हैं। अत्तार का वाक्य सुनेंगे, बड़ा मजेदार है। इतर बेचते थे छोटी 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 शीशी। एक बहुत अल्लाह वाला आया, सही वाक्य है, मौलाना थानवी ने नकल किया। पूछा अत्तार से कि अत्तार तुम मरोगे कैसे यार? उसको बड़ा गुस्सा आया और कहा जैसे तुम मरोगे वैसे हम मरेंगे। कहा तुम कैसे मर सकते हो, तुम्हारी जान तो इतनी शीशियों में लटकी हुई है, इसमें रूह निकलेगी फिर इसमें जाएगी फिर इससे मतलब क्या? तो दुनिया में इतना व्यस्त हो, इतने इन्वॉल्व हो कि जान निकल नहीं पाएगी। कहा क्या बात है, जैसे तुम मरेंगे वैसे हम मरेंगे। कहा मैं ऐसे मर जाऊंगा, देखो लेट गया, खत्म हो गया।
अब जब ये मर गया इनके दुकान के सामने तो इनको और परेशानी हो गई, ये तो सही में मर गया। बस उसी वक्त इनके अत्तार की किस्मत का फैसला हो गया और वक्त के वो बुजुर्ग ठहरे कि अल्लामा इकबाल ने शेर में इस्तेमाल किया, अत्तार हो रोमी हो राजी हो गजाली हो कुछ काम नहीं आता बे आहो सहर गाई। तो ये तीसरी चीज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। फिर अल्लाह ताला ने, अभी ख्वाब खत्म नहीं हुआ, फिर अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कुछ मांगना है तो मांगो, तुम्हें क्या मांगते चाचा बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया। देखिए सैयद अल-अंबिया क्या मांग रहा है, अल्लाह वो भी देने वाला कौन खड़ा है सामने, रब्बे दुल जलाल, अगर उससे कुछ भी मांगा जाए तो हम कुछ भी नहीं उसके आगे। लेकिन अल्लाह के रसूल ये सब अपनी उम्मत की इसको सिखा रहे हैं कि देखो उम्मत ये तुम्हारे उस नबी की का कैरेक्टर है। पूछा कि अल्लाह ने कहा कि मोहम्मद असलम मांगो, आपने फरमाया कि अल्लाह मैं चाहता हूं कि दुनिया में जब तक रहूं नेक काम करने की तौफीक अता फरमाता रहे। नंबर वन, सबसे मुश्किल काम वही हमारे लिए। नंबर दो, अल्लाह बुरा काम कहीं भी हो हम उससे हमेशा बेजार रहे, ये मांग रहा हूं मैं। तीसरी चीज और दे सुनिएगा, अल्लाह गरीबों से कभी नफरत नहीं हो। बाद हदीस में आता है कि गरीबों से मोहब्बत अता फरमा दे, ये छोटा जुमला है दिन भर हमारे साथ ही होता है। एक गंदा कपड़े वाला अगर नमाज के बगल में आ जाता है तो हमारी नाक चढ़ जाती है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। एक मर्तबा है मुलाकात करने गए एक किसान से, वो बेचारा मट्टी में अपना काम कर रहा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंच गया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, आया दौड़ के मुलाकात, हुजूर बाग में आए हैं, फौरन हाथ मिलाना चाहते, देखा हाथ बहुत गंदा, हाथ खींच लिया उसने, किसने, उस बद्दू ने, कि इतने गंदे हाथ से सैयद अल-अंबिया से हाथ कैसे मिलाया जाए, पहले धुल लेंगे लाओ जल्दी से जाकर के। अब जहां धुलने के लिए भागना चाह, उसने कहा रुको हाथ लाओ, हाथ लेकर के मुसाफा दरकिनार हाथों को चूमना शुरू किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया ये हाथ गंदे हुए हैं हलाल कमाई में, ये है गरीबों से मोहब्बत, ये है गरीबों से मोहब्बत। आपने फरमाया कि अल्लाह गरीबों से मोहब्बत अता फरमा, अल्लाह के रसूल की तारीख पढ़ा करें और ऐसी चीजें पढ़ा करें कि अंदर से हम कुछ बदलें, चेंज हो, वरना दुनिया में बहुत मुसलमान हैं, अरबों मुसलमान हो चुके हैं, हजारों लोग नफरत करने वाले हैं, चंद लोग तो ऐसे हों जो गरीब हो। क्यों गरीब, आपको मालूम है गरीब की क्या शान है, नबी तमन्ना करता है कि अल्लाह एक वक्त खाना और एक वक्त भूखा रहना। हदीस में आता है गरीब 500 साल पहले अमीर से जन्नत में जाएगा, 500 साल पहले जन्नत में जाएगा। यह मतलब नहीं सिर्फ गरीबी, गरीब होना और नेक होना बहुत बड़ी दौलत है। होता यह है कि जब आदमी गरीब होता है तो मजहब से दूर होने के चांसेस भी ज्यादा हो जाते हैं, लेकिन अगर गरीब है और अल्लाह वाला है वही बुजुर्ग है, बहुत बड़ी दौलत है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि गरीबों से मोहब्बत करने वाला, फिर आपने फरमाया, अभी अल्लाह ने पूछा और मांगो, काला मेरी मगफरत कर दे। कौन मांग रहा है जिसके सारे सब कुछ कुछ है ही नहीं, वो भी अल्लाह के सामने इतना खौफ खाता है कि रब्बे दुल जलाल अगर जलाल में आ गया तो क्या होगा, वो कह रहा है कि अल्लाह मगफरत फरमा दे। फिर आपने फरमाया कि अल्लाह मुझ पर रहम फरमाइएगा, फिर फरमाया ऐ अल्लाह अगर किसी कौम में अजाब भेजना होगा तो उससे पहले मुझे उठा लीजिएगा।
अजाब से इतना डर रहे हैं कि अल्लाह अगर तेरी आजमाइश आनी है तो उस आजमाइश के आने से पहले है परवरदिगार आलम हमको उठा लीजिएगा। फिर कहते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह मैं तेरी मोहब्बत का मोहताज हूं, जो लोग तुझसे मोहब्बत करते हैं अल्लाह मैं उनसे भी मोहब्बत करता हूं। हदीस आती ना कि कभी ऐसी भी दोस्ती बनाओ जिसकी वजह सिर्फ अल्लाह हो। किसी आदमी से इस बुनियाद पर दोस्ती बनाओ, ना आपकी जबान का है, ना आपके इलाके का है, ना आपका रिश्तेदार है, ना आपसे उसको पैसे मिलने हैं, लेकिन वजह सिर्फ यह हो कि ये अल्लाह से मोहब्बत करता है। एक आध दोस्त ऐसे मरने से पहले लेकर के जाओ और एक दुश्मन भी ऐसा लेके जाओ कि अल्लाह इससे मेरी नहीं बनती इस शख्स से, क्योंकि इससे तेरी नहीं बनती है लिहाजा मेरी भी नहीं बनती। कम से कम एक दोस्त लेकर जाओ और एक दुश्मन लेकर जाओ मरने से पहले। यही बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि अल्लाह उनकी मोहब्बत अता फरमा दे। फिर आपने फरमाया अल्लाह जो नेक अमल करते हैं उनके दिल में मोहब्बत अता फरमा दे। ये जाकर के पूरा ख्वाब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत्म हुआ। मैंने सोचा था कि दो तीन बातें बयान कर देंगे, लेकिन कुछ इस तरीके से बातें आती गई कि एक ही ख्वाब मुकम्मल हो सका। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सबसे पहले मुझे अमल करने की तौफीक दे और आप लोगों को भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह बिल बंद कर दें। अच्छा, इसमें कितने लोग शाह बाजार के हैं, हाथ उठा दें। कल से नमाज 9:15 पर होगी भाई, इसलिए कि ज्यादा लोग जल्दी चाह रहे हैं तो 5 आदमियों को कुर्बानी देनी होगी, तो इसलिए जो है वो कल से इंशाल्लाह नमाज 9:15 पर होगी। ये जो दूसरी रवायत नकल की गई है ये सही बुखारी की रवायत है, जो दूसरा ख्वाब नकल किया गया।